कभी नोटिस किया है हिचकी अचानक ही क्यों आ जाती है? एक्चुअली जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, ज़्यादा ठंडा पानी पीते हैं या अचानक टेम्परेचर चेंज होता है तो डायफ्राम मसल घबरा जाती है। डायफ्राम एक मसल है जो सांस लेने में मदद करती है। जब ये मसल सडनली कॉन्ट्रैक्ट होती है तो हवा तेज स्पीड से अंदर जाती है और हिक साउंड निकलती है। इसी को कहते हैं हिचकी। इसलिए नेक्स्ट टाइम जब हिचकी आए समझ जाना डायफ्राम ने पैनिक कर दिया है। लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। साइंस हब।